मंदसौर जिले के स्थित शामगढ़ पुलिस थाना क्षेत्र ग्राम सालरिया में अर्जुन उर्फ कान्हा पिता बने सिंह जाति बंजारा उम्र 8 साल गांव सालरिया खेड़ा से अपने कुएं पर से बकरी लेकर आ रहा था। बहुत तेज बारिश होने के कारण बच्चा पानी के बहाव में बह गया। साथ में एक लड़की थी 12 साल की, नाम कुसुम, पिता गोवर्धन, जाति बंजारा आ रही थी, जिसने लड़के को बचाने की कोशिश की पर वह भी बहने लगी तो उसने छोड़ दिया और गाँव में आकर बोला कि अर्जुन पानी में बह गया है। तो पूरे गांव के लोग व थाना प्रभारी बलवीर सिंह यादव के साथ टीम ने बोरवनी की पुलिया तक ढूंढा पर बच्चा नहीं मिला। उसके बाद मंदसौर से टीम आई और सर्चिंग कर रही है। मंदसौर से देवेंद्र शर्मा की रिपोर्ट। आज करीब 6 बजे थाने पर सूचना आई थी 100 नंबर पर कि एक बच्चा पानी में बह गया है। तो सूचना पर पुलिस की टीम मौके पर पहुंची। वहाँ पर एक बच्चा है, सालरिया गाँव का रहने वाला है। उसका नाम है अर्जुन, पिता बने सिंह, जाति बंजारा है और सालिया गाँव में रहता है। 8 साल का है। बकरियाँ लेकर खेत से घर की तरफ जा रहा था तो एक गड्ढे में पानी का बहाव ज़्यादा तेज़ था, इसलिए गड्ढे में उसके पैर फंस गया या जो भी है, तो वहाँ से वो खाई में चला गया। उसके बाद से पानी के बहाव में फिर वो दिखा नहीं, और पानी का बहाव जो नीचे जा रहा है पुलिया के पास, वहाँ बहाव और तेज़ है। तो पुलिस की टीम लगी हुई है, NDRF और ये हम जो हमारे होमगार्ड है मंदसौर से हमारा बल आ चुका है। सर्चिंग की जा रही है, करा जा रही है। रेस्क्यू टीम अभी प्रयास कर रही है।